हाँ जी, तो क्या हाल है? ठीक है। स्वागत है आपका लेजेंड ऑफ भोजपुरी के सेकंड एपिसोड में। तो आज के हमारे जो लेजेंडरी मेहमान हैं उनका नाम है, नाम तो सुना ही होगा, पवन सिंह नाम। हमारे चैनल पर सिंगल ऑफ पवन सिंह के ऊपर कोई भी डेडिकेटेड वीडियो आपको नहीं मिलेगी। क्या बात कर रहे हैं? और भोजपुरी में रह करके पवन सिंह की बात ना करना, ये तो फिर पानी में रहकर मगरमच्छ से बैर करने के बराबर है। बेटा जी, 2022 का पूरा आधा महीना पवन सिंह के लिए इतना दुखदाई था कि वो किसी घर के कोने में बैठकर एक ही डायलॉग बोल रहे होंगे, तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। उस वक्त पवन सिंह के साथ दो ऐसी घटनाएं घटी जिसको लेकर पवन सिंह को पब्लिक की बहुत आलोचना झेलनी पड़ी, जिसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। कान पकड़ के सॉरी बोल रहा हूँ। पहली वजह थी स्टेज शो पर स्टेज पर खड़े होकर के भरी पब्लिक में लकीर खींचना। जो पवन सिंह ने किया उसी पर रहे हो। वैसे उस शो में पब्लिक का अट्रैक्शन का कारण वो नहीं था, बल्कि ये था। एक बाद हम केहू के होइए समझिए। आलोचना की दूसरी वजह बनी दारू पीकर फेसबुक पर लाइव आकर किसी यूट्यूबर को धमकी देना। बहुत मार मारा। हालांकि पवन सिंह के चाहने वालों ने इस पल को भी सेलिब्रेट ही किया था और पवन सिंह के विरोधियों ने इस घटना को लेकर पवन सिंह की खूब टांग खिंचाई की थी। बीच में बचे हम जैसे लोग। तब से लेकर आज तक दोनों को संभालने में जिंदगी गुजर रही है। हमारा घर में रोजो सोहर हो। खैर, तो इन सारे झोल झपाटे के बाद आता है महीना अक्टूबर का और पवन सिंह के सोशल मीडिया अकाउंट से शेयर होता है एक पोस्ट। ऐसा दृश्य देखने का सौभाग्य पहले नहीं मिला। उसके बाद तो भैया पवन सिंह के वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए, जिंदगी बदल गई। गाना सीधे वर्ल्ड वाइड ट्रेंडिंग नंबर 1 पर। तो हरी हरी ओढ़नी तो ये गाना सुनते वक्त ना ऐसा महसूस हुआ जैसे पवन सिंह कुछ कह रहे हो। झमकौला से हुई। गाना आते ही सिर्फ कुछ ही दिनों में सेंचुरी मार देती है। उसके बाद तो भैया फिर लय धपाधप दय धपाधप, लय धपाधप दय धपाधप, लय धपाधप दय धपाधप। नहीं, इसमें मुझे इतना ज्यादा कुछ मजा नहीं आया। लेकिन बाकी के जो गाने दिए हैं भाई साहब, लहंगा में गोली मारकर जाड़ा में गर्मी का एहसास करा दिया। वैसे इस गाने में ये जो हीरोइन है ना भाई साहब, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। आथू मरना, तेरे को डर नहीं लगता? बाकी गाना तो आ भैया एकदम टॉप नॉच। इनके किसी भी गाने का जो म्यूजिक होता है ना भैया, उसको आप 20 किलोमीटर दूर से भी थोड़ा सा भी सुन लेंगे ना तो भी आपको पता चल जाता है कि ये कौन से गाने का म्यूजिक है। इसे कहते हैं दमदार और सॉलिड म्यूजिक। पवन सिंह के गाने का जो वीडियो होता है ना भाई साहब, उसकी तो बात ही मत करो। वो तो बिल्कुल लार्जर देन लाइफ होता है। जितने लोग भोजपुरी फिल्मों में नहीं होते हैं ना, उससे ज्यादा लोग तो इनके गाने में होते हैं। वैसे मेरे ख्याल से ना इनके गाने को गाना नहीं पूरा जिला घोषित कर देना चाहिए। मस्त प्लान है। क्या मस्त प्लान है? और इन सब के अलावा भैया पवन सिंह के गाने की जो सबसे खास बात है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके बिना तो भैया गाना जो है वो बिना नाड़े का पजामा लगेगा, और वो चीज है पवन सिंह की आवाज। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि पवन सिंह की जो आवाज है पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा टॉप आवाजों में से एक है। तो आगे भी हम पवन सिंह से यही उम्मीद करेंगे कि भैया गाना कम हो लेकिन गाने में ले लो। तो आगे भी हम पवन सिंह से यही उम्मीद करेंगे कि भैया गाना कम हो लेकिन गाने में दम हो। ले लो पुदीना चिलाइब ये जान।
ऐसा ही गाना चाहिए। और लास्ट में भैया हम आपको थोड़ी सी नसीहत दे करके जाऊंगा कि पिछले जो 2-4 गानों में जैसा आपने डांस किया है ना, ऐसे ही भाई साहब नाचा कूदा करो, थोड़ी कॉमेडी वॉमेडी किया करो। ये जो चोमू की तरह आप मुंह बना के बैठे रहते हो ना भैया, बहुत गंदा लगता है, ये सब मत किया करो। इन सब पर मैं एक ही बात कहूंगा कि आठू अरे रबिया ये करा तो कोनो फर्क ही नहीं पड़त। प्यार बस आज के लिए इतना ही। ये लीजेंड ऑफ भोजपुरी का दूसरा एपिसोड है। पहला एपिसोड हमने नीलकमल सिंह पर बनाया था, दूसरा हमने पवन सिंह पर बनाया है। नेक्स्ट फिर किसी को लेकर आएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करना, और पसंद नहीं आया है तो भी करना। इसमें ना पसंद करने वाली तो मुझे लगता नहीं कोई ऐसी बात है। अगर आपको मेरा तंग करना अच्छा लगा हो तो आप मुझे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।